हाय गाइस, व्हाट्सअप। जनरली कुछ भी घर में खराब होता है या फिर हमारी चीज रिपेयर करने वाली होती है तो हम मार्केट में भागते हैं कि भाई इस चीज को रिपेयर करो, जैसे स्मार्टफोन खराब हो, टीवी खराब हो, एसी खराब हो, कुछ भी खराब हो। पर आज फिर से बात करने वाला हूँ इसकी ट्रिक के बारे में, जिससे आप किसी भी चीज को घर में बैठे ठीक कर सकते हैं, वो फ्री में। मजाक नहीं कर रहा, सही में बताने वाला हूँ। आपको एक वेबसाइट बताने वाला हूँ जिसका नाम है iFixit.com, जो कि आपको इधर मिल जाएगी। सिंपली वेबसाइट को खोल देना है एंड उसके बाद जैसे कोई भी घर में आपका टीवी खराब हुआ है फिर स्मार्टफोन खराब हुआ है, उस पर क्लिक कर देना है एंड आपको प्रॉपर गाइड मिलेगी, एक स्टेप बाय स्टेप। इन साथ में आपको मिलेगा भाई कौन सा आपको टूल यूज करना है खोलने के लिए गैजेट को, एंड सभी चीजें मिलेगी विद वीडियोस, विद टिप्स एंड ट्रिक्स। पूरी गाइड मिलेगी चीजों को ठीक करने के लिए, रिपेयर करने के लिए, जिससे आप अपने घर में बैठे बैठे गैजेट्स या कोई भी चीज खराब हुई है इसको ठीक कर सकते हैं फ्री में। काफी कमाल की ट्रिक बताना कैसी लगी कमेंट करके, एंड और अमेजिंग वीडियोस के लिए लाइक एंड फॉलो भी कर देना।